आप मान सकते हैं या नहीं, लेकिन इससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो मैंने सुना, वह सिर्फ़ मेरे ही कानों तक पहुँचा था। मैं अकेला घर पर था, बाहर बरस रहा था। उस तड़पती सर्दी और अनकही सन्नाटे में मुझे एक आवाज़ सुनाई दी। एक भयानक सा आवाज़ जो मेरा नाम आवाज़ दे रहा था। वह आवाज़ सुनकर मेरी सांसें रुकने लगी थीं। मैंने देखने की कोशिश की, पर कुछ दिखाई नहीं दिया। सुनाई देने वाली ये भूतिया आवाज़, जो मेरा नाम बुला रही थी, हमेशा से मेरे दिल के किसी कोने में बसी थी। मैं अपनी आंखें बंद करके कान सुनने की कोशिश करता था, और वही आवाज़ दूर से आ रही थी। सारी रात वही आवाज़ सुनाई देती रही, जिसने मेरी नींद उड़ा दी। आज भी, जब भी मैं अकेला होता हूँ, वही आवाज़ सुनाई देती है, मेरे नाम की आवाज़। यह कहानी है उस भूतिया आवाज़ की, जिसने मेरे हालत बिगाड़ दी और जिसे सुनने के बाद आज तक मेरी आत्मा कांप जाती है।